Hello everyone, welcome to our YouTube channel. In this video, we will discuss some most all question answers for Class 6 Odisha Adarsh Vidyalaya Subject Science Annual Examination 2024-25. Previous year Annual Examination question PDF all subjects already upload ही सारी चीज जदि देखि ना ताले तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे तोर लिंक दिया जाइछि ताको डाउनलोड करके देख परिबा एवं से अनुसार क्वेश्चन आंसर्स प्रैक्टिस करिबा एबे देखिबा एगुडा सब केतेक शॉर्ट क्वेश्चन आंसर अछि आउ ए वीडियो रे MCQ टाइप मध्य डिस्कस करिबा क्वेश्चन नंबर 1 इज व्हाट परसेंटेज ऑफ एयर इज नाइट्रोजन हम एटमॉस्फेयर रे केते परसेंट नाइट्रोजन गैस अछि आंसर इज 78%. नेक्स्ट नेम द गैस इन द एयर दैट इज एसेंशियल फॉर ह्यूमन सर्वाइवल मनुष्य माने जीवन धारण करिया पई जीवा पई केउ गैस टी एसेंशियल अत्यावश्यक अटे आंसर ऑक्सीजन अम्लजान. नेक्स्ट क्वेश्चन व्हाट इज द मूविंग एयर कॉल्ड एयर मूव करुवा एयर को कौन कह जाए ताको विंड कह जाए. नेक्स्ट क्वेश्चन व्हाट इज द मेन सोर्स ऑफ एनर्जी फॉर ऑल लिविंग बीइंग्स ऑन अर्थ पृथ्वी पृष्ठ रे समस्त जीव मानक पई शक्तिर उत्स कौन आंसर इज द सन सूर्य. नेक्स्ट क्वेश्चन हाउ डू फॉरेस्ट्स कंट्रीब्यूट टू द कंजर्वेशन ऑफ सॉइल जंगल किपरि मृत्तिका संरक्षण रे सहायता करिथाय यार आंसर एमती हो Forests contribute to soil conservation by preventing soil erosion through the roots of trees which hold the soil in place and by enriching the soil with nutrients through the decaying leaves and organic matter. जंगल मृत्तिका संरक्षण पई एक प्रमुख भूमिका निर्वाह करिथाए से माटी को जाबुड़ी धरकी माटी क्षय जो मृत्तिका क्षय को रोकी थाए तार चेर माध्यम जाबुड़ी के धरिकी एवं माटी को मध्य समृद्ध करिथाए न्यूट्रिएंट मानक द्वारा पोषक मानक द्वारा कारण जंगल जो पचा सड़ा पत्र इत्यादि ऑर्गेनिक मैटर माटी रे मिसी थाए. नेक्स्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन द इम्पोर्टेंस ऑफ रेन वाटर हार्वेस्टिंग जो वर्षा जल रो अमल करिवा तार गुरुत्व कौन अटे आंसर लिखिबा रेन वाटर हार्वेस्टिंग इज इम्पोर्टेंट as it helps in collecting and storing rainwater for future use, especially in regions with limited water supply. जो अंचल मानकरे जल जोगाण खूब अल्प होता है बा जलर अभाव थाए सही अंचल मानकरे वृष्टि जलर संरक्षण एक गुरुत्वपूर्ण अटे आउ यहाँ अमल करने एक इम्पोर्टेंट अटे. देन नेक्स्ट सेंटेंस It reduces dependence on groundwater, preventing water wastage and provides a sustainable solution for water conservation. यह आमर भूतल जल उपरे आमर जो निर्भरशीलता को कमी थाए माने भूतल जल उपरे आमे विशेष निर्भर करने आवश्यक पड़ी न थाए आउ प्रिवेंट्स वाटर वेस्टेज जलर वेस्टेज हवा मध्य रोकी थाए आउ प्रोवाइड्स सस्टेनेबल सॉल्यूशन फॉर वाटर कंजम्पशन जल संरक्षण जनित जो असुविधा यह दीर्घ समय लंबा समय धरी यही असुविधार सम्मुखीन आम हुंती ना जमी ये तले फिगर देखिपार ये रेन वाटर को वर्षा हवा फल ये छात उपर से गुड़ाक कलेक्ट हम एवं से पाइप रे जमी रेड कलर में आणुची एटा रेड लाइटा जो ये रेड कलर यहाँ पाइप आसला ये आसला ये तो ये गोटे पिट ये गोटे कूଅ वेल ये गोटे कूଅ थी आउ कूअरु पुणी ऊपर को गोटे एमती जमी ये जब अधिक एक्सेस वाटर हो फुलिकी एपट को उछलिक आसो आउ ये गोटे पिट बनईदे गात गोटे जहाँफल ये तल को जाकि गोटे कूଅ भाया गोटे खोल जहाँफल सी एक्सेस वाटर गुड़ाक ये अंडरग्राउंड वाटर रिचार्ज हो. In next video, we will continue from question number 8. If you are new in our channel, please subscribe our channel and press on bell icon. To attend our online class, you can call us or send WhatsApp message. Our mobile number is 6372482818. Please like the video and share among your friends. Write your comment in comment section. Soon we will meet in a new video. Till then, thank you, bye bye and take care.